क्या हाल चाल है सबके बाद फिर से लौट के आके अपना देसी छोरा दिल्ली का। तो दोस्तों आज का ब्लॉग बहुत ही डिफरेंट बनेगा और ये इलेक्ट्रॉनिक ब्लॉग है। तो जो मेरी जनता है काफ़ी डिमांड देती है कि होलसेल में और रिटेल में कहाँ पे वॉशिंग मशीन, लैपटॉप और भाई एलईडी टीवीज मिलती हैं और अदर और भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम। तो भाई आज मैं आ रखा था लक्ष्मी नगर और भाई आज भाई ये है भाई आर्यन इन्फोटेक का पार्ट। पहला मैंने पार्ट जो बनाया था लैपटॉप का और एलईडी टीवी का, काफ़ी हमने प्यार दिया। तो भैया की शॉप है, तो भैया से पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ। तो भैया प्लीज़ आप आओ और भाई इंट्रोड्यूस मैं अपने सब्सक्राइबर से कराता हूँ। तो भाई कौन ही जानता भाई को। तो भैया सबसे आपको क्या हाल चाल? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो भैया एक बात बताओ, आप बताओ यहाँ पे क्या क्या मिलने वाला है और कितने स्टार्टिंग है रेट? जो ये है ये भी हमारा अभी न्यू ही हमने रिसेंटली ओपन किया है। हाँ जी हाँ जी। तो इसमें हमारा वॉशिंग मशीन, फ्रिज, आपका जितने भी अदर इलेक्ट्रॉनिक, बिल्कुल बिल्कुल वो ब्लेंडर वगैरह और प्रेस वगैरह आप सब कुछ देख सकते हैं। तो दोस्तों काफी अच्छे रेट में आपको मिलने वाले हैं। और भैया एक बात बता दो, एक आइडिया बताओ, स्टार्टिंग रेट यहाँ पे कितने का होलसेल में? होलसेल में स्टार्टिंग रेट यहाँ से 500 रुपये चॉपर वगैरह है आपको 500 रुपीज, जो कि आपका ऑनलाइन कम से कम 1200-1500 रुपये से स्टार्ट। तो भाई 500 रुपये से चालू इलेक्ट्रॉनिक चीज। तो चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते, टाइम ना वेस्ट करते हो। कोई दिक्कत रहती है तो कमेंट करके मेरे से पूछ लेना, डिस्क्रिप्शन में भैया का फोन नंबर एड्रेस मैं डाल दूंगा, जाके चेक करो यार। तो वीडियो शुरू करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी से। अच्छा, जैसे आप ये देख सकते हैं मैनुअल जूसर है, एमआरपी इसका 1100 रुपये करीब है मार्केट का, लेकिन ये आपको मार्केट में 700-800 जैसा भी है, कोई ऑनलाइन आपको 800 रुपये 1000 रुपये तक का, लेकिन हमारे यहाँ मात्र आपको 300 रुपये में होलसेल प्राइस में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको होलसेल प्राइस में आपको ये 300 रुपये का मिलने वाला है। और इसमें भाई आप जूस बड़े आसानी से निकाल सकते हो किसी भी फ्रूट का। तो बहुत अच्छी आइटम है ये। और इसकी गारंटी भी भैया कितने, 1 साल की तो होगी इसकी गारंटी? बिल्कुल, इसकी 6 महीने से 1 साल की गारंटी होती है। तो दोस्तों इसकी 6 महीने और 1 साल की आराम से गारंटी मिलती है। चलिए अगले प्रोडक्ट की ओर। तो भैया ये क्या है? अच्छा, टिफिन बॉक्स है। तो भैया इसका क्या है, ये कितने का पड़ेगा यहाँ पे? ये इलेक्ट्रिक लंच बॉक्स है, जैसे कि आप देख सकते हैं 625 रुपए का इसका एमआरपी है। ये मात्र आपको 400 में मिल जाएगा। मार्केट प्राइस आपका ये करीबन 500 रुपए, होलसेल में भी 500 रुपए बेचते हैं, लेकिन हमारे यहाँ 400 इलेक्ट्रिक है। दोस्तों ये आपको यहाँ पे 400 का ये लंच बॉक्स मिल जाएगा। और कहते हैं कि भाई इसमें खाना गर्म रहता है, खाना ठंडा होने नहीं देते। और भाई काफी अच्छा प्रोडक्ट है ये, इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं इसको भी, और खाना एकदम गर्म रखता है बॉस। तो अगला आइटम दिखाता हूँ मैं आपको एक बार। तो भैया ये क्या है? अच्छा, ये देखिए, जैसे कि आप सैंडविच, ग्रिल सैंडविच वगैरह बनाने के लिए है। ये राइस का कंपनी का है, कंपनी से इसकी वारंटी है 6 महीने से साल भर की वारंटी। ये कितने का पड़ेगा भैया? ये मात्र आपको 600 रुपए में मिल जाएगा। मार्केट प्राइस इसका 1200 से 1500 रुपए है। तो दोस्तों 1200 की चीज अगर आपको 600 रुपए में मिलती है और वही गारंटी मिलती है, तो मैं बोलूँगा वहीं पे आके विजिट करो, काफी अच्छे रेट में आपको मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक आइटम ये। तो विपुल भाई ये LG का फ्रिज ये कितने का पड़ेगा और ये कितने लीटर का है? ये देखिए, जैसे मैं आपको बता रहा था कि LG का फ्रिज है और इसमें जो ये है 180 लीटर का है। जी जी। और 180 लीटर का है, ये मात्र आपको मिल जाएगा 12,700 में। और बाहर मार्केट में प्राइस जो है एमआरपी इसका करीबन 20 से 25 हजार रुपए के करीब पड़ता है। ऑनलाइन आपका ये 15 से ऊपर बिच रहा है। और ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा हमारे पास 12,700 कंपनी वारंटी। तो दोस्तों इतने कम रेट में 12,700 में आपको ये मिल जाएगा LG का फ्रिज। तो भैया भाई इसके अंदर जाइए, कंडीशन खोल के दिखाओ। जी, ये बिल्कुल न्यू है, इसमें कुछ दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों इसकी भाई आप कंडीशन देख लो अंदर से आप इस फ्रीजर का मैं सीन दिखाता हूँ एक बार। फ्रीजर का सीन देख लो। फ्रीजर काफ़ी एकदम बहुत अच्छा स्पेस दे रखा है फ्रीजर में। नीचे की बकेट आप देख सकते हो और नीचे जो ड्रम दिया होता है वेजिटेबल का, काफ़ी अच्छा स्पेस दे रखा है इस फ्रिज में। और काफ़ी सस्ते रेट में 12,700 रुपये में आपको ये LG का फ्रिज यहाँ मिल जाएगा। तो अगले फ्रिज की ओर चलते हैं। बिल्कुल भाई अब आते हैं वर्लकूल के फ्रिज के ऊपर। तो सर ये फ्रिज कितने लीटर का और यहाँ पे कितने का पड़ जाएगा? जैसे कि आप देख सकते हैं 1 फुल का फ्रिज है, डबल डोर में। हाँ जी, ठीक है। और इसका जो एमआरपी है करीबन 35,000 के आसपास है। ठीक है। और आपका अगर मार्केट वैल्यू भी देखे तो मार्केट में ये करीबन 28 के आसपास सेल हो रहा है। हमारे पास आपको होलसेल रेट में 19,500 में मिल जाएगा। दोस्तों 28,000 का फ्रिज आपको मिल रहा है 19,500 में, डबल डोर के साथ। जब फ्रिज को खोल के दिखाओ, अंदर कंडीशन दिखाओ, इसकी कंडीशन देखो एक बार। कंडीशन भाई काफ़ी अच्छा ऊपर स्पेस दे रखा है फ्रिज में। और साथ में भाई सिस्टम दे रखे है ऑन ऑफ करने के, ठंडे गर्म करने के लिए। और ये पीछे काफ़ी स्पेस दे रखा है इस फ्रिजर में। आगे यहाँ पे काफ़ी अच्छा स्पेस है। नीचे एक बार दिखाता हूँ सीन में आपको। तो भैया एक बार नीचे का दिखाओ कितना स्पेस है फ्रिज में। तो दोस्तों एक बार नीचे का स्पेस देख लो। स्पेस बहुत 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 ही अच्छा दे रखा है। और यहाँ पे साइड में आप बोतल रखने के लिए भी ये नई टेक्नोलॉजी 6 सेंस के साथ काम करता है। यही टच पैनल है, आप टच करके। तो दोस्तों ये नई टेक्नोलॉजी के साथ हमें 6 सेंस दे रखा है, टच पैनल है। तो बहुत अच्छी कंडीशन में आपको ये फ्रिज 19,500 का मिल जाएगा वर्लकूल का। तो चलते हैं अगले फ्रिज की ओर। तो सर ये फ्रिज LG का कितने पड़ेगा डबल डोर? ये देखिए LG का आप देख सकते हैं डबल डोर फ्रिज है। हाँ जी हाँ जी। तो दोस्तों एक बार कंडीशन देखो, कंडीशन क्या तगड़ी है यार, बहुत
अच्छी कंडीशन है। मैं आपको एक बार नीचे का भी दिखाता हूँ, एक बार सर नीचे खोल के देखिए कैसा है देखने में। तो अंदर से एक बार कंडीशन देख लो इसकी। यहाँ पे सामने पिज़्ज़ा भी रख सकते हो, पिज़्ज़ा का बोर्ड लगा हुआ है। और नीचे से आप देखो ये वेजिटेबल के लिए बकेट बना रखी है, काफ़ी अच्छा है। और साथ में यहाँ पे आप बोतल वोतल का स्पेस काफ़ी अच्छा दे रखा है। इसमें 2 ही फ्लोर दे रखे हैं बट काफ़ी अच्छा है। और ऊपर आप कुछ भी रख सकते हो, एग वोग। तो सर ये बाहर मार्केट में क्या कितने का आ रही है? ये जैसे कि आप देख सकते हैं ये 290 लीटर में है। हाँ जी। इसका जो अगर हम MRP की बात करें तो MRP करीबन 45,000 के आसपास होता है। हाँ मार्केट में ये करीबन आपको 35 के आसपास सेल हो रहा है। हमारे पास आपको 25,500। तो दोस्तों 35,000 की चीज़ अगर आपको 25,500 में मिल रही है तो भाई बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। और वो भी कंडीशन आप खुद देख लो फ्रिज की डबल डोर की कैसी है। और LG का जो प्रोडक्ट है काफ़ी अच्छा होता है। और भैया जो इसकी गारंटी है, गारंटी पीछे से ब्रांड दे रहा है? बिल्कुल, गारंटी वारंटी जो भी है सब कंपनी की ओर से होती है। ठीक है, तो अब आते हैं हम वॉशिंग मशीन की ओर। तो विपुल भाई जरा बताओ इस वॉशिंग मशीन का क्या रेट पड़ेगा सर इसमें, और इसकी कुछ भाई खासियत बताओ। जी, जैसे कि आप देख सकते हैं ओनिडा की है। हाँ 6.2 kg। ठीक है, 6.2 kg की है। इसकी खास बात ये टर्बो ड्राई है। जी जी। ठीक है। और ये जो अगर आप इसका प्राइस की अगर हम बात करें तो प्राइस इसका मार्केट में करीबन जो है 20 के आसपास है MRP। जी जी। और ये सेल रेट जो इसका करीबन 15,000 है। हमारे पास आपको मात्र 9,000 में मिल जाएगी। दोस्तों 9,000 रुपये में कंपनी गारंटी के साथ आपको 9,000 रुपये में मिल जाएगी। तो सर एक बार इसकी कंडीशन खोल के दिखाओ वॉशिंग मशीन की। तो दोस्तों एक बार इसकी कंडीशन खोल के देख लो। एक बार ड्रम देखो, ड्रम बहुत ही अच्छा है इसका कपड़े धोने के लिए। और साथ में ये कपड़े सुखाने वाला ड्रम है। तो एक बार जरा वो भी खोल के दिखा दो कि कैसा है। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छा स्पेस दे रखा है। इसमें टेप लगी हुई है, मैं दिखाता हूँ। टेप काफ़ी हैवी है इसमें। तो देख सकते हो आप इसका कंडीशन बहुत ही तगड़ी है इसकी। तो ठीक है, चलते हैं अगली वॉशिंग मशीन की ओर। तो सर ये रेड वाला वॉशिंग मशीन कितने का पड़ेगा? ये रेड वाला वॉशिंग मशीन जो है केल्विनेटर का है। हाँ जी। ये 7.2 kg का है। जी जी। ठीक है। ये मार्केट में भी अगर आप बात करें तो 15,000 रुपये की है। जी जी। जो कि हम आपको करीबन 7 से 8,000 के बीच में दे सकते हैं। दोस्तों 15,000 की चीज़ आपको 7 या 8,000 रुपये में मिल जाएगी। भैया इसमें कितने कलर मिलेंगे? इसमें कलर आपको 3 कलर मिल जाते हैं, एक ब्लू और एक ब्लैक कलर। तो दोस्तों इसमें आपको 2 कलर मिलने वाले वॉशिंग मशीन के। और इनके ऐसे और भी प्रोडक्ट यहाँ पे जब वॉशिंग मशीन के मिल जाएंगे, पर अभी इस टाइम नहीं है। बट आप ऑर्डर पे आते हैं तो ऑर्डर पे आप मंगवा सकते हैं। यहाँ पे वॉशिंग मशीन काफ़ी अच्छे रेट में आपको वॉशिंग मशीन यहाँ पे मिल जाएगी। तो विपुल भाई ये अब आ गए HP के लैपटॉप में वो दिख रहे हैं। सर ये बताओ इनका रेट क्या है और क्या जनरेशन है? ये लैपटॉप आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल ब्रांड न्यू लैपटॉप है। जी जी। जिनमें आपको ये देखिए i5 प्रोसेसर है इसमें। हाँ जी। और इसमें जो आपको 8 GB की रैम, हाँ जी, और 1 TB की हार्ड डिस्क के साथ मिलता है। 8 GB रैम और 1 TB 1000 GB हार्ड डिस्क के साथ। तो सर इसका क्या रेट है यहाँ पे? प्राइस इसका हमने बहुत ही अच्छा रखा है, ओनली 35,000, 35,000 रुपये। 1 साल वारंटी आपको ऑन साइट वारंटी मिलेगी। दोस्तों 1 साल की वारंटी के साथ आपको 35,000 का ये आपको भाई HP का लैपटॉप मिल जाएगा। और सर बाहर मार्केट वैल्यू क्या है इसकी? मार्केट वैल्यू ये करीबन आपका 1.25 लाख के आसपास है। दोस्तों 1.25 लाख की चीज़ आपको यहाँ पे 35,000 में मिल रहा है। तो बहुत अच्छी कंडीशन में आपको ये लैपटॉप यहाँ मिल जाएगा। और ये ब्रांड न्यू लैपटॉप है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में चलते एक और HP का यहाँ पे मेरे को लैपटॉप दिख रहा है। तो सर ये HP का लैपटॉप यहाँ पे कितने पड़ेगी? जनरेशन क्या है? ये भी i5 4th जनरेशन में आपका लैपटॉप है। और हाँ जी। 4 GB रैम है, 500 GB हार्ड डिस्क है। जी जी। ये आपको मिल जाएगा ओनली 28,000 और बाहर 1 साल वारंटी के साथ। बाहर मार्केट वैल्यू? मार्केट वैल्यू इसकी करीबन आपकी 90,000 के आसपास है। दोस्तों 90,000 का प्रोडक्ट आपको इतने सस्ते में मिल रहा है। 1 साल वारंटी, 1 साल की वारंटी के साथ। और इसमें आपको जेन्युइन विंडो और ब्रांड न्यू लैपटॉप आपको HP का यहाँ पे मिल जाएगा। और अदर और भी ब्रांड मिल जाएंगे आपको, डेल, निलोवो, तो बहुत, और एसर के भी ऐसे प्रोडक्ट मिलने वाले आपको यहाँ पे लैपटॉप में भी। है आप देख सकते हैं महाराजा व्हाइट लाइन की ये जूसर ये मिक्सर ग्राइंडर है। ये कितनी पड़ेगी भैया? ये मिल जाएगी आपको मात्र 1,600 रुपये में, जो कि ऑनलाइन आपकी 4,000 रुपये करीब से। दोस्तों 4,000 चीज़ आपको 1,600 रुपये में मिल जाएगी महाराजा मिक्सर ग्राइंडर की। ठीक है, तो अगले आइटम की ओर चलते हैं। तो सर ये अपना होम थिएटर कितने का पड़ेगा? ये आपको मिल जाएगा 1,500 रुपये में 2.1। दोस्तों 1,500 रुपये का आपको होम थिएटर ये मिलने वाला है। तो अगले आइटम की ओर चलते हैं। तो ये ओरिएंट का ये प्रेस है, तो भैया कितने का पड़ेगा? ये स्टीम प्रेस है आपका, जो ओरिएंट की, ये आपको मात्र 500 रुपये में मिल जाएगी। दोस्तों 500 रुपये में आपको ओरिएंट का ये प्रेस मिलने वाला है यहाँ पे। Feel just like a rock star.